So charge is a scalar quantity. SI unit of charge will be the coulomb, which has a symbol of capital C, and CCS unit of charge. Okay, there are two CCS units for the charge measurement. Okay, so first is stat coulomb. Stat coulomb को हम ESU भी बोलते हैं, electrostatic unit बोलते हैं, और उसी को Franklin बोलते हैं हम. Okay. So this is the first CCS unit, that is stat coulomb, ESU या फिर Franklin बोलते हैं उसको. So charge on electron, electron का charge कितना रहता है? Charge on one electron is 1.6 into 10 raised to minus 19 coulomb. So this is in SI system, and in CCS system it is how much? It is in CCS system. The charge is coming to be 4.8 into 10 raised to minus 10. 4.8 into 10 raised to minus 10 Franklin. Okay, so this is in CCS system. There is one more unit which is called as EMU. Okay, ESU, and second is EMU, electromagnetic unit. So in CCS system for the charge there are two units. First is the stat coulomb and second is the stat coulomb ko ab coulomb bhi bolte hain, ab coulomb. Okay, and one ab coulomb is equal to one EMU. EMU means electromagnetic unit. Okay, and one ES, मतलब वन ई एस यू एंड वन ई एम यू में रिलेशन क्या है? देखिए वन ई एस यू कितना रहता है? वन ई एस यू इज इक्वल टू वन अपॉन थ्री इंटू टेन रेस टू नाइन कुलोम रहता है वन ई एस यू, एंड वन ई एम यू इज इक्वल टू टेन कुलोम. सो दीज आर द कन्वर्जन फैक्टर्स, रिमेंबर दिस. लक्ष देते का बघा, एक ई एस यू म्हणजे किती असतं? 1 अपॉन 3 इंटू 10 रेस टू 9 कुलोम. एक ई एम यू इज इक्वल टू 10 कुलोम. सो दीज आर द टू युनिट्स इन सीजीएस सिस्टीम फॉर द चार्ज मेजरमेंट. ओके, सो चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन इज 1.6 इंटू 10 रेस टू माइनस 19 कुलोम. दिस इज इन एस आई सिस्टीम. इन इन ई एस यू इट विल बी 4.8 इंटू 10 रेस टू माइनस 10 ई एस यू, एंड इन ई एम यू इट विल बी हाउ मच? इट इज 1.6 इंटू 10 रेस टू, ईएमयू में कन्वर्ट करना है तो क्या करना पड़ेगा? 1 कूलम इज इक्वल टू 1 बाय 10 ईएमयू. सो 1.6 इंटू 10 रेस टू माइनस 20 ईएमयू आ जाएगा. 1.6 इंटू 10 रेस टू माइनस 20 ईएमयू, दैट इज द चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन, एंड इट इज नेगेटिव. ओनली आई हैव told you the magnitude here. Now let's study the characteristics of the charge. Now next very important thing is characteristics of charge. Characteristic of the charge. So first characteristic is that it is the fundamental property of the matter. It is fundamental property. So this is the first characteristic. Okay, so every matter is made up of the charges. So jab matter rahega to usme charges rahega hi rahega. So therefore it is called as fundamental property. So, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता है कि मैटर है लेकिन उसमें चार्जेस नहीं है. ऐसा कभी नहीं हो सकता है. ओके, सो देयरफॉर वी से दैट चार्ज इज अ फंडामेंटल प्रॉपर्टी ऑफ द मैटर. सो दिस इज द फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक. ओके, सेकेंड इट इज अ स्केलर क्वांटिटी. इट इज स्केलर क्वांटिटी. सो दिस इज द सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक. ओके, स्केलर क्वांटिटी मीन्स इट इज एडिटिव इन नेचर. It is additive in nature. मतलब इसका हमें if there are number of charges और उसका addition करना है तो क्या करेंगे हम? Simply algebraic addition करेंगे, क्योंकि ये scalar quantity, vector quantity नहीं है. Vector quantity होती तो क्या करते थे हम?
डायरेक्शन कंसिडर करके एडिशन करना पड़ता था। स्केलर क्वांटिटी है इसलिए हम इसका डायरेक्ट अल्जेब्रिक एडिशन कर सकते हैं। ओके, फॉर एग्जाम्पल सपोज द सिस्टम कंसिस्ट ऑफ 5 चार्जेस। एक सिस्टम में एग्जाम्पल इधर देता हूँ, स्केलर क्वांटिटी है और एडिटिव नेचर कैसा है उसको एक्सप्लेन करने के लिए एक एग्जाम्पल है। सपोज ए सिस्टम कंसिस्ट ऑफ 5 चार्जेस एंड दीज चार्जेस आर +1 कूलम, आफ्टर दैट +2 कूलम, आफ्टर दैट -3 कूलम, आफ्टर दैट +4 कूलम एंड -5 कूलम। सो दिस इज द चार्ज विच इज पजेस्ड बाई ए सिस्टम। सो वॉट इज द टोटल चार्ज ऑन द सिस्टम? So what is the total charge on the system? Just do the addition considering their sign. 1 + 2 = 3. So 3 - 3 = 0. And 4 - 5. So it is -1 coulomb is the total charge on the system. So hence it obeys laws of simple algebra. Okay, vector algebra ki idhar zarurat nahi hai. Okay, so charge is a scalar quantity and it is simply additive in nature. Third characteristic of the charge. Third characteristic of charge is that it is always conserved. It is always conserved. Means charge can neither be created nor be destroyed. It can only be transferred from one part of the system to the another part of system. मतलब charge को हम create नहीं कर सकते हैं या फिर destroy नहीं कर सकते हैं। Charge को only क्या कर सकते हैं? Transfer कर सकते हैं। ठीक है, एंड टोटल चार्ज ऑफ आइसोलेटेड सिस्टम ऑलवेज रिमेन्स कॉन्स्टेंट। दिस इज कॉल्ड एज लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। ओके, जैसे लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी है उसी तरह से लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज भी है। ठीक है, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज क्या है? चार्ज कैन नाइदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड, इट कैन ओनली बी ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन पार्ट ऑफ द सिस्टम टू द अनदर पार्ट ऑफ द सिस्टम and the total charge of isolated system always remains constant. This is called as law of conservation of charge. Okay, so in any process, it may be nuclear process, it may be atomic process, it may be any chemical process, it may be any physical process, in all the types of process, what will happen? Total charge before process is always equal to total charge after process rehta hai. Okay, kam jyada charge nahi hota hai, matlab charge create nahi hota hai ya fir destroy nahi hota hai. It is always remains conserved. Example, अगर हमने frictional electricity का example लिया, friction का example लिया, तो friction मतलब क्या रहता है? When two bodies are rubbed with each other, one is positively charged and another is negatively charged. Before rubbing क्या रहता है? दोनों body neutral रहता है, मतलब before rubbing total charge is zero. After rubbing क्या होता है? एक positively charged होती है और दूसरी negatively charged होती है. पॉजिटिवली चार्ज बॉडी पे जितना पॉजिटिव चार्ज प्रोड्यूस होता है उतना ही दूसरे बॉडी पे नेगेटिव चार्ज प्रोड्यूस होता है। मतलब दोनों का सम किया तो फाइनली कितना आता है? जीरो ही आता है। या फिर कोई भी न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन ले लो, वहां पे भी जितना रिएक्टेंट का चार्ज होता है उतना ही प्रोडक्ट का भी चार्ज होता है। ओके, इन एनी केमिकल रिएक्शन भी आपने लिया तो रिएक्टेंट जो रहेंगे रिएक्शन के लेफ्ट हैंड साइड को रिएक्टेंट रहेंगे, तो रिएक्टेंट का टोटल चार्ज आपने निकाला और रिएक्शन के बाद जो प्रोडक्ट प्रोड्यूस होने वाले हैं तो प्रोडक्ट का टोटल चार्ज निकाला तो वो भी क्या रहेगा? उतना ही रहेगा। सो हेंस चार्ज इज ऑलवेज कंजर्व्ड, चार्ज कैन नाइदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड, इट कैन ओनली बी ट्रांसफर्ड। ओके, सो चार्ज क्रिएट करना है मतलब इलेक्ट्रॉन को हमें प्रोड्यूस करना पड़ेगा, but which is not possible. So this is the third property. Okay, fourth property is that charge is always quantized. Charge quantized रहता है, मतलब क्या रहता है? It always in multiple integral of certain number. Okay, so यहां पर लिख सकता हूं मैं, charge is always multiple integral of charge on electron. Okay, so किसी भी बॉडी पे चार्ज देखो, वो चार्ज कितना रहेगा? इलेक्ट्रॉन पर जितना चार्ज रहता है उसका मल्टीपल इंटीग्रल ही रहेगा।
बीच का वैल्यू कभी भी नहीं रहेगा. सो हेंस चार्ज इज क्वांटाइज्ड. इसका मतलब क्या हो गया, वॉट इज द मिनिमम वैल्यू ऑफ चार्ज दैट कैन बी प्रोड्यूस्ड ऑन अ बॉडी. ऐसा क्वेश्चन आ गया, वॉट इज द मिनिमम चार्ज दैट कैन बी प्रोड्यूस्ड ऑन अ बॉडी. सो मिनिमम चार्ज दैट वी कैन प्रोड्यूस इज 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम. इससे कम चार्ज किसी भी बॉडी पे हम प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं. इट कैन बी प्लस और माइनस. सो मैग्नीट्यूड क्या है, 1.6 × 10⁻¹⁹. रीजन इज दैट वी कैन आइदर रिमूव वन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द बॉडी और वी कैन एड मिनिमम वन इलेक्ट्रॉन टू द बॉडी. एक इलेक्ट्रॉन से कम हम किसी भी बॉडी में एड नहीं कर सकते या फिर किसी भी बॉडी से रिमूव नहीं कर सकते हैं. तो एक, क्योंकि चार्ज कैसे प्रोड्यूस होता है, इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोसेस हमने देखा है. चार्ज कैसे प्रोसेस होता है, इलेक्ट्रॉन का एडिशन करके या फिर इलेक्ट्रॉन का रिमूवल करके. सो चार्ज ऑन बॉडी इज मल्टीपल इंटीग्रल ऑफ चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन. अभी देखिए, अगर मैंने ऐसा क्वेश्चन पूछा, दैट इज मिनिमम चार्ज ऑन बॉडी दैट वी कैन प्रोड्यूस, ये आपको पता है अभी 1.6 × 10⁻¹⁹. अभी 1.6 × 10⁻¹⁹ का उससे थोड़ा ज्यादा वैल्यू लेते हैं. थोड़ा ज्यादा मतलब 2 × 10⁻¹⁹ कूलम. कैन वी प्रोड्यूस दिस मच अमाउंट ऑफ चार्ज, कैन वी प्रोड्यूस 2 × 10⁻¹⁹ कूलम ऑफ चार्ज. सो आंसर विल बी, मिनिमम कितना प्रोड्यूस कर सकते हैं, 1.6 × 10⁻¹⁹ प्रोड्यूस कर सकते हैं. तो इससे ज्यादा वैल्यू है ना ये 2 × 10⁻¹⁹. ये वैल्यू ऑफ चार्ज किसी बॉडी पे प्रोड्यूस कर सकते हैं क्या? सो आंसर आ जाएगा नो. क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन ऐड या फिर रिमूव कर सकते हैं, उसके बाद हम दो इलेक्ट्रॉन ऐड या फिर रिमूव कर सकते हैं. 1.5 इलेक्ट्रॉन इस तरह से हम रिमूव नहीं कर सकते या फिर ऐड नहीं कर सकते हैं. ठीक है. सो 1.6 × 10⁻¹⁹ के बाद नेक्स्ट वैल्यू ऑफ चार्ज दैट वी कैन प्रोड्यूस इज ओनली 3.2 × 10⁻¹⁹ कूलम. उसके बाद 4.8 × 10⁻¹⁹ कूलम. ओके, इनके बीच का वैल्यू जो है वो कभी भी हम प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं. ओके, सो रिमेंबर दिस, मिनिमम इज 1.6 × 10⁻¹⁹. आफ्टर दैट नेक्स्ट वैल्यू 3.2 × 10⁻¹⁹ कूलम ही आएगा. बीच में जो नंबर है 1.6 और 3.2 के बीच में, 2, 3, ये कभी भी हम नहीं प्रोड्यूस कर सकते. ओके, सो दैट इज कॉल्ड एज क्वांटाइजेशन. क्वांटाइजेशन मींस इन सर्टन क्वांटिटी चार्ज विल बी इन सर्टन नंबर्स ओनली, सर्टन मल्टीपल इंटीग्रल्स. ओके, सो फ्रॉम दिस क्वांटाइजेशन प्रिंसिपल, फ्रॉम दिस क्वांटाइजेशन प्रिंसिपल वी गेट अ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, दैट इज चार्ज ऑन ए बॉडी. चार्ज ऑन ए बॉडी इज इक्वल टू एन इंटू चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन. यानी किसी भी बॉडी का चार्ज जो रहेगा वो कितना रहेगा, चार्ज ऑन ए बॉडी क्यू इज इक्वल टू एन ई. चार्ज के लिए सिंबल क्या यूज करते हैं, आइदर कैपिटल क्यू या फिर स्मॉल क्यू. सो हमेशा ध्यान में रखिए, चार्ज ऑन बॉडी क्यू इज इक्वल टू ऑलवेज एन ई ही रहेगा. ओके, दूसरा नंबर नहीं रह सकता है. एंड देयरफोर यहां से और एक फॉर्मूला मिलेगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस चार्ज क्यू. नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस चार्ज क्यू. क्यू चार्ज प्रोड्यूस करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए. सो एन का फॉर्मूला क्या आ जाएगा, क्यू बाय ई. सो ये दोनों फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है. Q is equal to ne and n is equal to Q by e. So Q इतना चार्ज, ऐसा क्वेश्चन बुक में है, इतना इतना चार्ज प्रोड्यूस करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन एड या फिर रिमूव करने पड़ेंगे. माइनस प्रोड्यूस करना है, माइनस Q चार्ज प्रोड्यूस करना है तो कितने इलेक्ट्रॉन्स एड करने पड़ेंगे, या फिर प्लस Q चार्ज प्रोड्यूस करने हैं तो उस बॉडी से कितने इलेक्ट्रॉन रिमूव करने पड़ेंगे. ओके, सच टाइप ऑफ क्वेश्चन में भी देयर. ठीक है. सो फॉर एग्जाम्पल हियर, टू प्रोड्यूस वन कूलम चार्ज
that is plus 1 coulomb charge on a body. How many electrons should be added or removed? From body कितने इलेक्ट्रॉन एड या फिर रिमूव करने पड़ेंगे. तो यन का फॉर्मूला आ जाएगा चार्ज कितना है 1. ओके चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन कितना है, चार्ज कितना प्रोड्यूस करना है 1 कूलम प्रोड्यूस करना है. चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन कितना है 1.6 × 10⁻¹⁹. सो 1 / 1.6 कैलकुलेशन किया तो 0.625 आएगा × 10⁻¹⁹. ओके सो दैट इज n is equal to 6.25 × 10⁻¹⁹. सो 6.25 × 10⁻¹⁹ इलेक्ट्रॉन्स क्या करने पड़ेंगे, रिमूव्ड फ्रॉम बॉडी. ओके सो इस तरह से आप निकाल सकते हैं 6.25 × 10⁻¹⁹ इलेक्ट्रॉन्स आर रिक्वायर्ड टू बी removed from the body so that what will happen, 1 coulomb charge plus 1 coulomb charge will be produced on the body. Okay, so from the principle of quantization we get two very important formulae. Okay, first formula is charge on a body is always given by formula q is equal to ne, and number of electrons to produce चार्ज q, q चार्ज प्रोड्यूस करने के लिए नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने चाहिए, q by e चाहिए. ओके नेक्स्ट, एंड 1 कूलम चार्ज मतलब कितने इलेक्ट्रॉन रहेंगे, 6.25 × 10⁻¹⁹. सो इट इज अ वेरी लार्ज नंबर, मतलब 1 कूलम चार्ज भी प्रोड्यूस करना है तो हमें 625 नंबर पे 625 नंबर पे 16 जीरोस डालने पड़ेंगे. 16 जीरोस, इतने इलेक्ट्रॉन्स हमें ट्रांसफर करने पड़ते हैं. सो 1 कूलम चार्ज इज अ बिग चार्ज, रिमेंबर दिस, 1 कूलम इट इज नॉट अ स्मॉल चार्ज, इट इज अ वेरी बिग चार्ज. नेक्स्ट इज चार्ज, नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज प्रॉपर्टी नंबर 5, that is charge is relativistically invariant. Okay, next property कौन सा है, charge is relativistically invariant. मतलब अगर कोई बॉडी मोशन में जाती है तो चार्ज नहीं चेंज होता है, मतलब रेस्ट पर जितना चार्ज है उतना ही मोशन में भी चार्ज रहेगा, उसको क्या बोलेंगे हम, चार्ज इज रिलेटिविस्टिकली इनवेरियंट. क्योंकि कुछ प्रॉपर्टी ऐसा है जो रिलेटिविस्टिकली वेरियंट है, रिलेटिविस्टिक वेरियंट मतलब बॉडी रेस्ट में रहती है तो मैग्नीट्यूड डिफरेंट रहेगा और मोशन में रहती है तो मैग्नीट्यूड डिफरेंट रहेगा. ऐसी कौन सी प्रॉपर्टी है या फिर ऐसी कौन सी फिजिकल क्वांटिटी है, दैट इज मास. मतलब कोई भी बॉडी, व्हेनेवर अ बॉडी इज एट रेस्ट, ओके मास इज जनरली लेस, ओके इट इज कॉल्ड एज मास एट रेस्ट, ओके इट इज कॉल्ड एज मास एट द रेस्ट, या फिर रेस्ट मास उसको बोलते हैं, रेस्ट मास. सो रेस्ट मास इज ऑलवेज लेस, एंड व्हेन बॉडी स्टार्ट्स मूविंग इट्स मास इंक्रीजेस, ओके and velocity of body become equal to velocity of light, mass of that body become infinity. Okay, so in this way mass is relativistically invariant. Okay, rest mass ka formula, relativistic mass ka formula pata hai na, relativistic mass matlab mass jab body motion mein rahegi to mass kitna rahega, बॉडी जब फ्री वेलोसिटी से मूव करती है तो उसका मास रहता है रेस्ट मास, मतलब बॉडी जब रेस्ट में रहती है वो मास डिवाइडेड बाय स्क्वायर रूट ऑफ 1 माइनस फी स्क्वायर बाय सी स्क्वायर, उसको बोलते हैं रिलेटिविस्टिक मास.
मतलब जैसे फी बढ़ता है वैसे क्या हो जाएगा, डिनोमिनेटर कम होता जाएगा एंड टोटल वैल्यू बढ़ता जाएगा. एंड व्हेन वेलोसिटी ऑफ बॉडी इक्वल टू बिकम वेलोसिटी ऑफ लाइट, दैट इज सी, सी इज नथिंग बट वेलोसिटी ऑफ लाइट. तो 1 माइनस 1 दैट इज 0, एनीथिंग डिवाइडेड बाय 0 विल बी इनफिनिटी. सो व्हेन वी रीचेस क्लोज टू वेलोसिटी ऑफ लाइट अवर मास बिकम इनफिनिटी. ओके, एंड जब मास क्लोज टू इन्फिनिटी होता है तो उसको और थोड़ा सा वेलोसिटी अगर इंक्रीज करना है तो फोर्स कितना लगाना पड़ेगा, इनफाइनाइट फोर्स लगाना पड़ेगा. इसका मतलब क्या हो गया, इसका दूसरा मीनिंग ये होता है, यूनिवर्स में किसी भी बॉडी की वेलोसिटी इक्वल टू वेलोसिटी ऑफ लाइट या फिर मोर देन वेलोसिटी ऑफ लाइट कभी भी नहीं रहते हैं. ओके, नो बॉडी इन द यूनिवर्स हैज वेलोसिटी इक्वल टू और मोर देन वेलोसिटी ऑफ लाइट. रीजन इज दैट रिलेटिविस्टिक मास, क्योंकि जैसे वेलोसिटी बढ़ता है वैसे उसका मास बढ़ता है. जब वेलोसिटी क्लोज टू वेलोसिटी ऑफ लाइट जाता है तो मास इतना बढ़ता है कि उस थोड़ा सा भी अगर वेलोसिटी अगर अभी बढ़ाना है, मतलब इक्वल टू वेलोसिटी ऑफ लाइट लाना है, अगर मास इन्फिनिटी है तो एक्सेलरेट करने के लिए फोर्स इन्फिनिटी रहेगा एंड इनफाइनाइट फोर्स इज नॉट अवेलेबल विथ अस. ओके, लेकिन चार्ज वैसा नहीं है, चार्ज इज नॉट रिलेटिविस्टिकली वेरियंट, दैट इज चार्ज इज रिलेटिविस्टिकली इनवेरियंट. ओके, मीन्स रेस्ट पर जितना चार्ज रहता है उतना ही मोशन में भी चार्ज रहता है. दैट इज क्यू स्टैटिक इज इक्वल टू क्यू डायनेमिक. ओके, सो यहां पे लिख सकते हैं क्यू स्टैटिक इज इक्वल टू क्यू डायनेमिक. नेक्स्ट, एनी डाउट इन दिस केस? प्रॉपर्टी नंबर 6 हे बघा, 5 नंबरचा पॉइंट पुन्हा एकदा सांगतो, चार्ज हा रिलेटिविस्टिकली इनव्हेरियंट आहे. म्हणजे एखाद्या बॉडीवर चार्ज सपोज 1 कुलम आहे, रेस मध्ये असताना 1 कुलम असेल आणि ती बॉडी आता 10 मीटर पर सेकंड किंवा 10 किलोमीटर पर सेकंड निघाली तर चार्ज जो आहे आहे तेवढाच राहणार, तो काही चेंज होत नाही. परंतु मासचं मात्र तसं नसतं, बॉडीच्या मासचं. ओके, ती रिलेटिव्हिस्टिकली व्हेरियंट आहे. म्हणजे कुठलीही बॉडी रेस्ट मध्ये असेल तर त्याचं मास काय असतं, जे काय असेल ते असणार आहे. ओके, ठराविक काहीतरी. आणि ती मोशन मध्ये बॉडी गेली तर त्याचं मास काय होतं, वाढायला लागतं. जशी वेलॉसिटी वाढेल तसं मास वाढायला लागतं. ठीक आहे, आणि हा रिलेटिव्हिस्टिक मासचा या पद्धतीने फॉर्म्युला आहे. ज्यावेळी बॉडीची वेलॉसिटी इक्वल टू वेलॉसिटी ऑफ लाईट होईल त्यावेळी त्याचं मास काय झालेलं असणार आहे, एम नॉट डिवायडेड बाय 0 म्हणजे इन्फायनाईट झालेलं असणार आहे. आणि त्याच्यामुळे म्हणून काय म्हटलं मी की कुठल्याही बॉडीचं, युनिव्हर्समध्ये कुठल्याही बॉडीची वेलॉसिटी ग्रेटर दॅन वेलॉसिटी ऑफ लाईट असू शकत नाही, हे आईन्स्टाईननं असं त्याच्यावरून मत मांडलेलं आहे. युनिव्हर्स मध्ये कुठल्याही बॉडीची वेलॉसिटी मोर दॅन वेलॉसिटी ऑफ लाईट असू शकत नाही. याचं रिझन काय आहे, कारण आपण वेलॉसिटी वाढवत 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 गेलो एखाद्या बॉडीची सपोज, आणि ती लाईटच्या जवळपास गेली वेलॉसिटी, तर त्यावेळी त्याचं मास एवढं प्रचंड झालेलं असणार की त्याला आणखी परत ऍक्सलरेट करायचं म्हणलं, आणखी परत वेलॉसिटी वाढवायची म्हटली तर इनफायनाईट फोर्स पाहिजे, आणि इनफायनाईट फोर्स आपल्याकडे अवेलेबल नाहीये. ओके, सो देअरफोर कुठल्याही बॉडीची वेलॉसिटी ग्रेटर दॅन वेलॉसिटी ऑफ लाईट होऊ शकत नाही. सो दिस इज द आइन्स्टाईन्स प्रोपोजिशन. नेक्स्ट, लाईक चार्जेस ऑलवेज रिपेल अँड अनलाईक चार्जेस अट्रॅक्ट, हे तो तर तुम्हाला माहितीच आहे. ओके, नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज लाईक चार्जेस मीन्स सिमिलर चार्जेस ऑलवेज रिपेल and unlike charges always attracts. So positive repulsion, positive negative attraction, and there is one more thing, you know that positive and neutral attraction, negative neutral attraction. Next, very important property, property number 6. Whenever charge is given to a conductor, it always resides on the surface, not inside. Okay, so this is very important property.
fan, charge is given to a conductor. It always resides on surface only. Okay, मतलब किसी भी कंडक्टर को हमने चार्ज दिया तो चार्ज कहां पे रेस्ट होता है? चार्ज कहां पे रेस्ट होता है? इट ऑलवेज रेस्ट ऑन द सर्फेस. ओके, बॉडी के अंदर चार्ज रेस्ट नहीं होता है. इट ऑलवेज रेस्ट ऑन द सर्फेस, सर्फेस पर ही वो रेस्ट होता है. ओके, अंदर रेस्ट नहीं होता. अगर इंसुलेटर है तो कुछ बता नहीं सकते. इंसुलेटर को हमने चार्ज दिया तो क्या होता है? लोकल चार्ज प्रोड्यूस होता है. लोकल चार्ज मतलब जहां पे दिया वहां पे रहता है. सो व्हेन गिवन टू द कंडक्टर, स्पेसिफिकली आई एम टेलिंग अबाउट कंडक्टर, व्हेन चार्ज इज गिवन टू द कंडक्टर दैट चार्ज ऑलवेज goes to the surface. If you add the charge inside that conductor also, then also what happens? That charge transfer to the surface. So outermost surface जो है वहां पे charge क्या होता है? Always reside होता है. मतलब for example, suppose if a body has an uneven surface like this, uneven surface, and if charge is given to this body, and this is suppose conductor, अगर ये conductor है, इसको charge दे दिया मैंने, तो मैक्सिमम चार्ज कहां पे रिसाइड होगा? आउटर मोस्ट सरफेस. आउटर मोस्ट सरफेस मतलब ये जो स्पाइक है, सरफेस से ज्यादा बाहर निकला हुआ जो एरिया है वहां पे ज्यादा चार्ज रिसाइड होता है. ओके, सो ये स्पाइक्स पे चार्ज रिसाइड होता है. ओके, सो इसलिए हमें अगर कोरोना डिस्चार्ज करना है, ओके, कोरोना डिस्चार्ज करना है, तो कोरोना डिस्चार्ज करने के लिए क्या करना पड़ेगा? हमें ऐसा स्पीयर लेना पड़ेगा एंड उस पर स्पाइक्स लगाने पड़ेंगे लाइक दिस. एंड व्हाट विल हैपन इफ चार्ज इज गिवन टू दिस बॉडी? व्हाट विल हैपन? ऑल द चार्ज विल रिसाइड ऑन द सर्फ दिस स्पाइक्स ओनली एट द एंड ऑफ द स्पाइक्स. एंड चार्ज यहां पे इतना स्टोर होगा स्पाइक्स पे कि वो इन टर्म्स ऑफ लाइटनिंग, इन टर्म्स ऑफ लाइटनिंग व्हाट विल हैपन? इट लीक्स इन द सराउंडिंग. सराउंडिंग में क्या होता है? वो लीक होता है. सो चार्ज हैज ऑलवेज टेंडेंसी टू रिमेन एट द आउटर मोस्ट सरफेस ऑफ दैट बॉडी. ओके, और वहां पे अगर स्पाइक्स है तो मोस्ट ऑफ द चार्ज इज स्टोर्ड एट द टिप ऑफ द स्पाइक, क्योंकि टिप ऑफ द स्पाइक क्या रहेगा? आउटर मोस्ट सरफेस रहेगा उस बॉडी का. ठीक है, एंड ऐसा अगर किसी स्पीयर को हमने स्पाइक्स दे दिए और उसको चार्ज दे दिया तो सभी चार्ज वो स्पाइक्स पे जाके स्टोर होता है और वहां से क्या होता है? उसका लीकेज, चार्ज लीकेज चालू होता है. ओके, एंड इसको हम क्या बोलते हैं? कोरोना डिस्चार्ज बोलते हैं. इट इज सिमिलर टू कोरोना वायरस. ओके, कोरोना डिस्चार्ज.